الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا ونبينا وشفيعنا وهادينا ومرشدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله ويبشر المؤمنين وقال الله تبارك وتعالى في مقام آخر فاطر السماوات والأرض أنت ولي في الدنيا والآخرة توفني مسلما وألحقني بالصالحين صدق الله مولانا العلي العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين سارے حضرات اخلاص و محبت سے بلند آواز سے نماز والا درود پاک پڑھیں اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد
اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ارباب علم و دانش حضرات، علماء اکرام، طلباء اعزام، محترم بزرگوں، عزیز نوجوانوں، آج کا یہ جلسہ سیرت النبی کے عنوان سے ان طلباء کی خوشی اور حوصلہ افزائی کے سلسلے میں رکھا گیا جنہوں نے قرآن مجید مکمل پڑھا. اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ ان بچوں کا پڑھنا، اساتذہ کا محنت کے ساتھ پڑھانا، والدین کا اپنے بچوں کو قرآن پڑھنے کے لیے بھیجنا، قرآن پہ لگانا، اور جو لوگ بھی ان کو قرآن پڑھنے پڑھانے کے معاون بنے ہوں، اللہ رب العزت سب کی ان تمام خدمات کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے، اور اللہ رب العزت ان سب حضرات کو اپنی شان شان اس کا صلہ دنیا میں بھی عطا فرمائے، آخرت میں بھی عطا فرمائے. انشاءاللہ اللہ اس کا بدلہ دنیا میں بھی دیں گے اور مل چکا ہوگا، اور پھر بڑھا چڑھا کر اللہ آخرت میں جنت کی صورت میں بھی عطا فرمائے گا. مینو قاری صاحب نے دسیا کہ بندے تھکے ہوئے ہیں. میں کہ جی یہ تھکے ہے تو میں تو بہت تھکیا. کیوں جی؟ تون دا سفر، پھر ملتان دا سفر لمبا ہو گیا سی سفر بھی، تو جی تسی تھکے ہو تو مینو اجازت. ہاں جی، کنے کی دیر سن لو گے؟ بس تاری خاموشی نے دستا تھکے. میں سوال ہی اس کر کے کیتا سا. دو تین بجے تک ماشاءاللہ، پھر آپ میرے ساتھ ہی چلیں، واپسی میں سناتا جاؤں گا آپ کو. اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے جی، اور انتظامیہ کو بھی خوش رکھے جنہوں نے مجھے پہلے خبردار کیا کہ اور بھی دستار بندی ہونی ہے، دعا ہونی ہے، بڑا کچھ ہے. ابھی تو آپ نے بیان مختصر کرنا، تو انشاءاللہ جو وقت دیا گیا ہے اسی میں اپنی بات مکمل کروں گا. جی تو چاہتا تھا کہ آج کھل کے بات کروں، کیونکہ تھوڑے سے وقفے کے بعد دوبارہ فیصل آباد اور آپ کے علاقے میں آیا ہوں. اللہ رب العزت ہم سب کی حاضری کو قبول فرمائے. میرے محترم دوستو، اللہ رب العزت نے ان گنت انعامات ہمیں عطا فرمائے جن کی ہم گنتی نہیں کر سکتے. فَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا. اللہ فرماتے ہیں اپنے جسم پر غور کر، یہ بال، کھال، ہڈیاں، دماغ، آنکھ، آنکھوں کی یہ پلکیں، بھویں، ناک، چہرہ، چہرے پہ سجاوٹ، دانت، زبان، زبان بولتی ہے، پاؤں تک غور کرتا جا، تو اپنے جسم پر اللہ کی نعمتوں کی گنتی نہیں کر سکتا. لیکن جہاں اللہ نے اتنی انگنت نعمتیں عطا فرمائی ہیں، انہی میں اللہ نے دو بڑی نعمتیں عطا فرمائی ہیں. ایک ہے یہ ہماری جان، اور دوسرا ہے اس جان کے اندر ہمارا ایمان. یہ جان بھی بڑی قیمتی اور اس کی حفاظت کرنی چاہیے. یہ جان آج ملی ہے، کسی وجہ سے چلی گئی، دوبارہ نہیں ملے گی، اور الحمدللہ ہم اس کی حفاظت کرتے ہیں، چار دیواری بناتے ہیں، درندے، چرندے، دشمن، ہر چیز سے حفاظت ہو سکے، چھت بناتے ہیں تاکہ گرمی، سردی، موسموں سے اس جان کی حفاظت ہو سکے. اور ہم
मुसलमान समझते हैं कि ईमान हमारा बड़ा कीमती, और अल्हम्दुलिल्लाह जो इसकी कीमत को जानता है वो ईमान की भी हिफाजत किया करता है। जान ईमान की हिफाजत के लिए हम जगह बनाते हैं ताकि हमारी हर तरह हिफाजत हो। मेरे मोहतरम दोस्तों, ये बात याद रखना, बाज औकात इस जान की हिफाजत अपना घर नहीं कर सकता। अल्लाह ना करे तेरे पीछे चोर लगा है, डाकू लगा है, कोई दरिंदा लगा है, तो तेरा घर भी तेरी हिफाजत नहीं कर सकेगा। इसी तरह से हम अपने ईमान की हिफाजत करते फिरते हैं, बाज औकात हम अपने इस ईमान और जान की हिफाजत अपने घर में बैठ के नहीं कर सकते। जो घर हिफाजत के लिए बनाया वही हमारी जान और ईमान की हिफाजत नहीं कर रहा, अब क्या करें? जब इंसान की सोचों की बस हो जाती है तो फिर इंसान अल्लाह के सामने झोली फैलाता है, मौला अब तू ही रास्ता दिखा हम कहां जाएं। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने अपने हबीब नबी इमामुल अंबिया महबूबे किबरिया हजरत मोहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुबारक जिंदगी के जरिए भी और कुरान मजीद के जरिए भी हमें रब्बे कायनात ने बड़ी बड़ी बातें बतला दी, बड़ी बड़ी बातें समझा दी। और लोगो, हर मसले का हल कुरान में है, हर परेशानी का हल कुरान में है, हर दुख का मदावा अल्लाह ने कुरान मजीद में रख दिया। आओ कुरान मजीद से हम कुछ थोड़ी सी मालूमात ले ले। मौला कुरान के जरिए हमें बता दे, अगर ये हमारा घर हमारी जान की हिफाजत ना कर सके, अगर हम लोग अपने ईमान की हिफाजत ना कर सके तो फिर हम क्या करें? अल्लाह फरमाते हैं कि अगर ऐसा वक्त आ जाए, ऐसा मौका आ जाए, फिर तुम कुरान मजीद खोल लेना, कुरान मजीद बिल्कुल दरमियान में से खोल लेना, आधा कुरान इधर हो, आधा कुरान इधर हो, आधे सफे इधर हो, आधे सफे इधर हो, सूरतुल कहफ खुल के आ जाएगी। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने उसमें एक वाकया बयान फरमा दिया, फरमाया चंद नौजवान थे जिनकी ईमान का भी मसला बन गया, जिनकी जान का भी मसला बन गया। बड़ा लंबा वाकया, इन नौजवानों ने सही ईमान कबूल कर लिया, बादशाह भी मुशरिक, रियाया भी मुशरिक, तमाम माहौल मुशरिक। वक्त के बादशाह ने इन लोगों को बुला लिया, अपने महल के अंदर पेशी लगाई, वार्निंग दे दी कि जो ईमान तुम लाए हो ये ईमान छोड़ दो। जिस एक अल्लाह के मानने वाले तुम लोग बन गए, उस एक अल्लाह को छोड़कर ये इतने हजारों बुत मौजूद है, इनकी इबादत करो। जो बादशाह का अकीदा वही अकीदा तुम अपना लो। ये इन्होंने कहा कि अगर हमने अपना ये ईमान ना छोड़ा तो क्या करोगे? बादशाह कहने लगा, अगर ईमान ना छोड़ा मैं तुम्हारी जान ले लूंगा। ये लोग परेशान हो गए, बादशाह ने चंद दिनों की मोहलत दे दी, सोचने का टाइम दे दिया, जाओ चले जाओ, सोच लो, सोच कर आकर बता देना, और याद रखना अगर ईमान ना छोड़ा तो तुम्हारी जान ले ली जाएगी। ये बाहर निकल आए, मशवरा करने लगे, लोगों बतलाओ, मशवरा दो, जान बचाएं या ईमान बचाएं? अगर ईमान नहीं बदलते जान चली जाएगी, जान बचाएं तो ईमान चला जाएगा। कहने लगे चलो घर में बैठ के मशवरा करेंगे। उनमें से एक समझदार कहने लगा, ओ लोगों इन्होंने तो घरों से भी गिरफ्तार करा लेना है, फिर वही बात बन जाएगी। चलो, वो सामने कहफ नजर आती है, गार नजर आती है, वहां चलते हैं, तन्हाई में बैठकर अपने रब के सामने झोली फैलाएंगे, शायद वो हमारा रब हमारी जान की भी हिफाजत करे, ईमान की भी हिफाजत करे। गार में चले गए, जिसको असाबे कहफ की गार कहा जाता है, ये वही असाबे कहफ के लोग हैं। गार में गए, मशवरा किया, बताओ जान बचाएं या ईमान बचाएं? बचेगी एक चीज, एक जाएगी एक रहेगी,
इन्होंने कहा परेशान होने की क्या जरूरत है, रब के सामने झोली फैलाओ। इन सब लोगों ने झोली फैलाई, मौला रब्बना आतिना मिन लदुनका रहमतन व हयि लना मिन अमरिना रशदा। ऐ हमारे परवरदिगार, लोग हमारे ईमान के दुश्मन बन गए, ईमान न बदले तो जान के दुश्मन बन गए। मौला मेहरबानी फरमा, करम नवासी फरमा, हमारे ईमान की हिफाजत फरमा, हमारे जान की हिफाजत फरमा। रब्बे कायनात ने फरमाया, ओ मेरे बंदो, जब तुमने रब को पुकार लिया, घबराने की जरूरत कोई नहीं, मैं अल्लाह तुम्हारी जान की भी हिफाजत करूंगा, ईमान की भी हिफाजत करूंगा। एक बात तो ये पता चली कि बाज़ औकात अपना घर जान की हिफाजत नहीं कर सकता, अपनी जान ईमान की हिफाजत के लिए बाज़ औकात घर छोड़ के कहीं और जाना पड़ता। इन्होंने जाकर झोली फैला दी, मौला रब्बना आतिना, मौला मेहरबानी कर, अपनी रहमतों का नजूल फरमा, हमारी हिफाजत फरमा। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इरशाद फरमाया, इनके दिलों के अंदर डाल दिया, ओ मेरे बंदों घबराने की जरूरत कोई नहीं, थक गए हो थोड़ी देर आराम कर लो। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इनको लोरी दे करके सुला दिया। आप हजरात समझदार लोग बैठे हैं, घरों में बच्चों को माए लोरी देकर सुलाया करती है, बच्चे का सर अपनी गोद में रखकर माँ उसके चेहरे पे थपकी दिया करती है, अल्लाह अल्लाह की लोरी सुनाया करती है। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इन लोगों को इसी अंदाज के अंदर लोरी दी, इसी अंदाज में अल्लाह ने लोरी सुनाई। अल्लाह फरमाते हैं, फजरबना अला आजानिहिम, मैं अल्लाह ने उनके कानों पे यूं थपकी दे दे के, लोरी दे दे के मोहब्बत की नींद सुला दिया। अम्मा जब लोरी देती है ना बच्चे को, बच्चा जब थपकपी से सो जाए, चार घंटे आठ घंटे ऐसी मीठी नींद आती है, दस घंटों से पहले बच्चा उठता कोई नहीं। और मोहब्बत भरी मां की लोरी से दस घंटे बच्चा नहीं उठता। और लोगों, जिन्हें लोरी रब ने दी हो वो कितने अरसा सोएंगे, उनको कैसी मीठी नींद आएगी। अल्लाह रब्बुल इज्जत इरशाद फरमाते हैं, फजरबना अला आजानिहिम, मैंने उनके कानों पे थपकी देकर लोरी सुनाकर इन्हें सुला दिया। मां सुलाए दस घंटे से पहले नींद नहीं खुलती। और लोग, रब्बे कायनात की कसम है, अल्लाह कुरान मजीद में खुद फरमाते हैं, जिन लोगों को मैं अल्लाह ने लोरी देकर सुलाया, इन लोगों को ऐसी मीठी नींद आई, ऐसी प्यारी नींद आई कि मुसलसल 309 साल तक सोते रहे। 309 साल, अल्लाह अकबर। किसी दिन अल्लाह हमें भी यूं ही लोरी दे के सुलाए, लेकिन सुलाए जन्नतुल बकी में, हमने फिर कयामत से पहले उठना ही कोई। 309 साल के बाद जब ये उठे, अल्लाह ने बाहर का माहौल बदल दिया। वो मुशरिक बादशाह गया, ईमान वाला आ गया। बादशाह जब ईमान वाला, रियाया भी ईमान वाले, ये भी ईमान वाले, जब उठकर गार से ये बाहर आए, 309 साल के बाद अल्लाह ने जान की भी हिफाजत कर दी, ईमान की भी हिफाजत कर दी। पता चला कि अपना घर, अपना इलाका बाज़ औकात छोड़ना पड़ता है ईमान और जान की हिफाजत के लिए। कुरान मजीद में बेशुमार ऐसे वाकयात, अहादीस में भी, इतना वक्त नहीं। आज के दौर में अगर हम पर कोई ऐसा मुश्किल वक्त आ जाए, जान के ईमान के दुश्मन पैदा हो जाएं, तो हम क्या करें। और इस वक्त हैं अग्यार, कुफर तुला हुआ है, हमारा ईमान लेना चाहता है, अगर कोई ईमान की हिफाजत में लगा रहे तो उसकी जान लेना चाहता है। मौला, आज अगर कोई ऐसी नौबत आ जाए तो हम कहां जाएं, असहाबे कहफ की गार में कौन कौन जाएगा।
ऐसे ईमान के जो किले हैं उनमें हिफाजत के लिए कहां कौन जाए। अल्लाह रब्बुल इज्जत इरशाद फरमाते हैं, लोगों तुम्हें किसी गार में कहफ में जाने की जरूरत कोई नहीं, मैं अपने बंदों की जरूरियात पूरी करना बड़े अच्छे तरीके से जानता हूँ। मौला वो कैसे पूरी होगी, हमारी जान के दुश्मन आ जाए, ईमान के दुश्मन आ जाए, हम लोग कहाँ जाए। अल्लाह फरमाते हैं दूर कहीं जाने की जरूरत नहीं, मैं तुम्हें तुम्हारे मोहल्लों में, तुम्हारी कलोनियों में, तुम्हारी सोसाइटियों में, तुम्हारे अपने इलाके में, बस्ती के अंदर मैं तुम्हें ऐसी गार दे दूंगा, जब कभी जान की हिफाजत करनी हो, जब कभी ईमान की हिफाजत करनी हो, उसी जगह चले जाना, तुम्हारी हिफाजत हो जाएगी। मौला हमें बतला दीजिए। अल्लाह फरमाते हैं पहला किला, पहली गार तुम्हें बतला देता हूं। फरमाया वा अन्नल मसाजिद लिल्लाह, ये मसाजिद है, ये अल्लाह के घर है। जब कभी जान और ईमान की हिफाजत की जरूरत पड़े, मैं अल्लाह के घर मस्जिद में आ जाना, मेरे पास आ जाना, मैं अल्लाह खुद हिफाजत कर लूंगा। जो लोग मस्जिद में आते जाते रहते हैं उनका ईमान महफूज हो जाता है। कैसे? जब नमाज पढ़ेंगे, नमाज के लिए वुजू करना है, वुजू के फराइज सीख लिए, सुनतें सीख ली, नमाज के फराइज सुन्नतें सीख ली, फिर जुमा पढ़ेंगे, उसमें खतीब के खिताब में कई मसाइल और अकायद का पता चल गया। किसी दिन कोई अल्लाह वाला आएगा, उसके इरशादात सुनेंगे, उसके भी बातों से इल्म मिल जाएगा, ज्यारत करेंगे सवाब मिल जाएगा, गाहे बगाहे आहिस्ता आहिस्ता तेरा भी ईमान महफूज होता जाता है, तेरे बच्चों का भी होता जाता है। और जिसका ईमान महफूज हो जाए, अल्लाह फरमाते हैं तुम ईमान की हिफाजत करते रहो, मैं अल्लाह तुम्हारी जान की हिफाजत करता रहूंगा। परवरदिगार आलम ने एक और गार हमें अता फरमा दी, एक और जगह अता फरमा दी, जिन्हें मदारिस कहा जाता है। मदरसे में आने वाले एक बच्चे की बदौलत उसके पूरे खानदान का, घर वालों का ईमान महफूज हो जाया करता है। कुरान पढ़ता बच्चा है, अजमत अम्मा अब्बा के दिल में आ जाती है। कुरान बच्चा पढ़ता है, अजमत खानदान के दिल में आ जाया करती है। अजमत इसकी वजह से पूरे खानदान के दिल में अल्लाह बसा दिया करते हैं। एक बच्चे की वजह से पूरे खानदान का ईमान भी महफूज हो रहा है, जान भी महफूज हो रही है। इसी तरह से उलमा इकराम कहते हैं दीनी जमातों में लग जाओ, वहां जाओगे तुम्हारा ईमान मजबूत होता जाएगा, महफूज होता चला जाएगा। जब तुम्हारा ईमान मजबूत और महफूज होगा, अल्लाह तुम्हारी जान को भी महफूज बना दिया करेंगे। ऐसे कई सारे मराकिज, कई सारी ऐसी चीजें अल्लाह ने अता फरमाई जहां जान की भी हिफाजत, ईमान की भी हिफाजत। मैं थोड़ी सी एक और पे बात करके बात को खत्म करूंगा। जान और ईमान की हिफाजत की एक गार जिसे कुरान मजीद कहा जाता है। कुछ सयाने हजरात परेशान हो गए कि कुरान हमारी हिफाजत कैसे करेगा, कुरान की तो हमें खुद हिफाजत करनी पड़ती है, गिर ना जाए, फट ना जाए, बोसीदा ना हो जाए, मट्टी ना लग जाए, जाले ना लग जाए, हमें कुरान की हिफाजत करनी पड़ती है। और मौलवी कह रहा है कि कुरान हमारी हिफाजत करेगा। हकीकत बात है कुरान ईमान की तो हिफाजत करता ही है, कुरान हमारी जान की भी हिफाजत करता है। मशहूर हदीस शरीफ और अक्सर उस पर अमल करके रात को सोते हैं, रात के वक्त आयतुल कुर्सी पढ़ के सो जाओ तो अल्लाह जान की हिफाजत करते हैं। समझदार लोग बैठे हैं, मैं अपना वाकया सुनाता हूं बचपन का। जब कहीं गली से या रात को मदरसे से पढ़ के आते, जो ही थोड़ा सा डर लगता फौरन अल्लाहु ला इलाहा इल्लाहु अल हय्युल कय्यूम आयतुल कुर्सी जुबान पे आ जाती। और बेशुमार लोगों के हमने वाकयात ये सुने कि जिसको भी खौफ डर महसूस हुआ वो फौरन आयतुल कुर्सी पढ़ता, और कुरान मजीद की आयतुल कुर्सी की अजमतों में से
एक अजमत यही है हदीस शरीफ में, जो रात को इस आयत की तिलावत करके सो जाए अल्लाह पढ़ने वाले की जान की हिफाजत किया करते हैं। और हदीस शरीफ में बेशुमार ऐसे वाकया और इरशादात हुजूर अली सलातु वसलाम के, वो मशहूर वाकया आपने सुना होगा, कुछ सदके का माल आया हुआ था, हुजूर अली सलाम ने हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह तआला अन्हु को फरमाया कि इस माल की हिफाजत यानी पहरेदारी तूने करनी है रात को। अर्ज किया आका मैं हाजिर हूं। खड़े हो गए पहरेदारी के लिए। रात का वक्त था, एक चोर आ गया, इन्होंने गिरफ्तार किया, पकड़ लिया उसको। वो मिन्नत करने लगा कि मेहरबानी करो मुझे छोड़ दो, छोटे छोटे बच्चे हैं, गरीब आदमी हूं, मजबूरी में आया हूं। हजरत अबू हुरैरा फरमाते हैं मुझे उसकी गुर्बत और उसकी आहोजारी पे तरस आया, मैंने छोड़ दिया। लेकिन सहाबा इकराम अपनी हर कार गुजारी हुजूर अली सलातु व सलाम की खिदमत में पहुंचाया करते थे। सुबह हजरत अबू हुरैरा हुजूर की खिदमत में आ रहे हैं रात का वाकया सुनाने के लिए। अभी थोड़े फासले पे हैं, हुजूर ने दूर से अबू हुरैरा को देखकर फरमाया, ओ अबू हुरैरा बतलाओ रात वाले चोर का क्या बना। अर्ज कर दिया का मेरे अलावा कोई जानता कोई नहीं, इस वाक्य का किसी को इलम कोई नहीं, आपको इसकी खबर कैसे हो गई। फरमाया अबू हुरैरा मेरे लिए ये कोई नई बात कोई नहीं, जिस रब ने मुझे इमामुल अंबिया बनाया, जिस रब ने मुझे खातमुन नबीयीन बना दिया, उसी रब ने मुझे तेरा रात वाला सारा किस्सा सुना दिया। करीब आकर इमाम अल-अंबिया की खिदमत में सारा वाकया जो जो बात पेश आई वो सारा सुना दिया। हदीस शरीफ में हुजूर ने फरमाया, अबू हुरैरा आज रात भी पैरे की तेरी बारी है, तकड़ा होके खड़ा होना, वो रात वाला चोर दोबारा आएगा। अल्लाहु अकबर। हजरत अबू हुरैरा फरमाते हैं मुझे यकीन हो गया जब हुजूर ने फरमाया चोर आएगा तो आएगा, अब मैं तकड़ा होके खड़ा हुआ, रात का पिछला पहर था, चोर आ गया, उसने सामान उठाना चाहा, मैंने पकड़ लिया। अब वो मिन्नत कर रहा है, गरीब हूं, हाजतमंद हूं, जरूरतमंद हूं, ये वो। अबू हुरैरा रजी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं भाई आज मिन्नत नहीं चलेगी, आज तो हुजूर की खिदमत में पेश करूंगा, छोड़े उनकी मर्जी, सजा दे उनकी मर्जी, मैं नहीं छोड़ सकता। पकड़ा घसीटा, उसकी मिन्नत आहेजारी बढ़ती जा रही है। बिलाखिर उसने देख लिया कि आज बचने वाला कोई नहीं। कहने लगा अबू हुरैरा बड़ी कीमती बात बताता हूं छोड़ दे। फरमाया कीमती हो या सस्ती हो आज नहीं छोड़ना। ये घिसट भी रहा है, चलते चलते इसने बात जो करनी थी कर दी कि आज ऐसे नहीं बच सकता। वो चोर कहने लगा अबू हुरैरा छोड़ दे, बड़ी कीमती बात है, और बात यह है रब्बे कायनात ने तुम्हारे नबी पर जो कुरान मजीद नाजिल किया आखिरी किताब अता फरमाई, उसके अंदर एक बड़ी आलीशान आयत है जिसे आयतुल कुर्सी कहा जाता है। ये इतनी बड़ी अजमत वाली आयत है, अगर रात को तुम ये पढ़ के सो जाओ रब्बे कायनात तेरी जान की भी हिफाजत करे, तेरे माल की भी हिफाजत करे। हजरत अबू हुरैरा फरमाते हैं जब कुरान की इतनी बड़ी मुझे अजमत पता चली, मोहब्बत की वजह से मेरा हाथ छूट गया और वह चोर निकल के चला गया। अगली सुबह मैं हुजूर की खिदमत में आ गया, अभी दूर था, हुजूर ने फरमाया अबू हुरैरा बतला रात वाले चोर का क्या बना। मैं खिदमत में हाजिर हो गया, मैंने वाकया सुना दिया कि यूं यूं मुझे कुरान की अजमत बतला गया, आयतुल कुर्सी की अजमत बतला गया, मेरे दिल में रहम आया, मैंने छोड़ दिया। हुजूर ने फरमाया अबू हुरैरा कभी कभी झूठे लोग भी सच्ची बातें कर जाया करते हैं, था तो झूठा लेकिन बात बड़ी सच्ची कर गया, उस झूठे की जुबान से सुना था, अब इमामुल अंबिया की जुबान से सुन ले। फरमाया अबू हुरैरा रात के वक्त जो आदमी सोते वक्त आयतुल कुर्सी की तिलावत कर ले, रब्बे कायनात एक फरिश्ता वहां मुकर्रर कर दिया करते हैं, वो फरिश्ता तेरी जान की भी हिफाजत करे, तेरे ईमान की भी हिफाजत करे, तेरे माल की भी हिफाजत करे, तेरे घर बार की भी हिफाजत करे।
पता चला आयतुल कुर्सी जान की हिफाजत करती है, माल की हिफाजत करती है। और मैं कहा करता हूं आयतुल कुर्सी अपने इलाके के किसी मुस्तनद अच्छे आलिम से इसकी तफसीर एक मर्तबा पढ़ ले, अल्लाह तेरा ईमान भी महफूज कर देंगे। ये ऐसी एक आयत है, इसमें तौहीद ही तौहीद है, रब की वहदानियत ही वहदानियत है। मैं कहता हूं कि ये कुरान मजीद यहां भी हिफाजत करता है, वहां भी हिफाजत करेगा, दुनिया में भी ये हिफाजत करता है, कयामत वाले दिन सिर्फ हिफाजत ही नहीं, यहां आज हमारे इन बच्चों को इज्जत मिलने वाली है, इनके सरों पे दस्तार आएगी, हौसला अफजाई होगी। कुरान यहां भी इज्जत दिला रहा है, वहां भी इज्जत दिलाएगा। मैं आपको क्या बतलाऊं, कुरान तो कब्र में भी इज्जत दिलाता है, कब्र में भी इज्जत दिलाता है। अल्लाह ना करे किसी मुसलमान की कब्र खुल जाए, उसमें से बदबू हो, उसमें आग हो, उसमें हड्डियां तक गली पड़ी हो, उसमें कीड़े हो, मैयत मुसलमान की है, अगर उसके वुरसा को पता चल जाए तो वो कितने पशेमान होंगे, कितने परेशान होंगे। लोग कहेंगे ये उस आदमी का बेटा है जिसकी कब्र में ये हाल था। यानी अगर कोई गुनाहगार मुसलमान उसके साथ ऐसा मामला पेश आ जाए, वो उसकी खुद की भी बेइज्जती, औलाद की भी बेइज्जती, और अगर किसी की कब्र खुले जन्नत की खुशबू आए तो अल्लाह उसको क्या इज्जत दुनिया में अता फरमा रही है, क्या इज्जत कब्र में मिल रही है। और फिर तसव्वुर में लाना कि कितनी बड़ी इज्जत अल्लाह कयामत में अता फरमाए। मैं तो कई सालों से वाकया सुना रहा हूं, लेकिन आजकल एक अरब बुजुर्ग आलिम की वो वीडियो एक क्लिप भी चल पड़ा इसी वाकये का। वो बुजुर्ग इस वाकये को सुना रहे हैं, मैंने बहुत अरसा पहले किताबों में भी ये वाकया छपा, एक गौरकुन कब्र खोदने वाला कब्र बनाने वाला वाकया लिखता है कि एक औरत आई और कहने लगी कि कब्र बनाओ, मैयत लाएंगे हम। कब्र बना दी, जनाजा पढ़ के मैयत जब लाई गई तो वो गौरकुन कहता है कि मैं जब लहद में उतरा तो मुझे अंदर जन्नत नजर आई, फराख नजर आई, खुशबूएं महसूस हुई। दफना दिया, लोगों को देख लिया कि ये कौन है, किस इलाके के हैं। अगले रोज वहां जाकर पूछा कि कल जो मैयत लाए थे वो कौन थी, पता चला फलां घर के थे। वहां गए, उस औरत से मिले तो पूछा मैयत किसकी थी, कहा मेरे बेटे की थी। मुबारकबाद दी कि अल्लाह ने तेरे बेटे की कब्र को जन्नत बना दिया। थोड़ा अरसा गुजरा, वही औरत दोबारा आ गई और आकर के कहने लगी कि कब्र बनाओ, मैयत लाई जाएगी। उसने कब्र बनाई, शाम को जनाजा पढ़ के मैयत लाई गई। इस गौरकुन ने उसी कब्र में, उसकी कब्र में उतर कर जब वहां का माहौल देखा, समझदार लोग बैठे हैं, पुराने कब्र बनाने वाले लोग कब्र में उतर कर कब्र भी बनाते हैं, उन्हें कब्र के हालात से पता चल जाया करता है कि आने वाला जन्नती है या जहन्नमी, नेक आदमी या बुरा आदमी, कब्र के माहौल से उन्हें अंदाजा हो जाया करता है। जब दूसरे की कब्र बनाई, नीचे कब्र में उतरा, कहता है कि मैंने देखा उसकी कब्र भी बड़ी रोशन है, उसकी कब्र का माहौल बड़ा आला है। दफन हो गया, मालूमात ले ली, अगले दिन उसी घर में चला गया, जाकर के सवाल किया कि ये कौन था, उसने कहा ये भी मेरा बेटा था। मुबारकबाद दी, तुझे मुबारक, अल्लाह ने इसकी कब्र को जन्नत बना दिया। लेकिन सवाल किया, ये दोनों अमल क्या किया करते थे कि जिसकी बदौलत रब्बे कायनात ने उसकी कब्र को भी जन्नत बना दिया, इसकी कब्र को भी जन्नत बना दिया। अम्मा ने बतलाया, वो जो मेरा पहला बेटा था
जो पहली मर्तबा कब्र के लिए लाया गया वो मेरा बेटा कुरान पढ़ा करता था, कुरान वाला था, कुरान उसके सीने में था। रब्बे कायनात ने कुरान की बरकत से उसकी कब्र को जन्नत बना दिया। और ये जो दूसरा बेटा था ये मेहनत मजदूरी करके इस कुरान वाले बच्चे की खिदमत किया करता था, तआवुन किया करता था। रब्बे कायनात ने उसकी कब्र को कुरान पढ़ने की बदौलत जन्नत बना दिया, इसकी कब्र को कुरान वाले की खिदमत की बदौलत जन्नत का बाग बना दिया। कुरान वाले तो है ही जन्नती, इनसे मोहब्बत करने वाले लोग भी जन्नती बन जाया करते हैं, इनकी खिदमत करने वाले लोग भी जन्नती बन जाया करते हैं, इनके लिए आफियत की दुआएं करने वाले जन्नती बन जाया करते हैं, इनका माली तआवुन करने वाले लोग जन्नती बन जाया करते हैं। हमारे मुल्तान के पिछली तरफ कोट अद्दू इलाका है, मौलाना दोस्त मोहम्मद कुरैशी रहमतुल्लाह अलैह का मशहूर वाकया है, ढाबेल जामिया इस्लामिया हिंदुस्तान में दीन की तालीम हासिल करने के लिए चले गए, मदरसे में गए, वहां जाकर दाखला लेना चाहते हैं। जब दाखले की बात की मदरसे वालों ने कहा अल्लाह वाले ठीक है तू बड़ी दूर से आया लेकिन हमारे वसाइल कोई नहीं, तालीम मिलेगी रोटी नहीं मिलेगी। कहां कोटद्दू, हजारों मील दूर ढाबेल। फरमाते मेरे पैरों के नीचे से जमीन निकल गई, पढ़ाई यहां करूं रोटी खाने वहां जाऊं मेरा क्या बनेगा। परेशान अब्बा जी रहमतुल्लाह अलैह एक वाकया सुनाते थे, पहले वो सुना देता हूं। कारी अनीब के शदाई भी दो तीन बैठे हैं, ज्यादा कोई नहीं। हालांकि फैसलाबाद में अब्बा जी ने इतने बयानात किए हैं ये बच्चे भी शदाई होने चाहिए थे, तो मुझे चंद एक नजर आ रहे हैं। बहरहाल ये उन्हीं चंद एक की कमाई तो बैठी है, परेशान क्यों होते हैं मेरी बातों से। फरमाया करते कि एक तालिबे इल्म यूं ही उसी जमाने की बात है मदरसे में गया दाखले के लिए, तो गालबन थानवी साहब के जमाने की बात है, तो उन्होंने बतलाया कि भाई हमारा कोटा पूरा हो गया मुसाफिर तालिबे इल्मों का, रोटी का इंतजाम नहीं है, पढ़ाई मिलेगी रोटी नहीं मिलेगी। अब बच्चा मस्जिद के बाहर सर पकड़ के बैठा है कि मैं पढ़ाई यहां करूं तो रोटी कहां खाने जाऊंगा। मिसाल के तौर पर मैं मुल्तान से आया, अगर वो तालिबे इल्म मुल्तान का हो मैं आऊं दाखला लूं, कहें जी पढ़ाई तो दारुल कुरान में मिलेगी और इस मदरसे में मिलेगी, रोटी खाने मुल्तान जाओ, मैं तो आने जाने में रह जाऊंगा। तो वो बच्चा परेशान बाहर बैठा था, तो मस्जिद से एक नमाजी नमाज पढ़ के जो बाहर निकला ना, उसने देखा कि एक खूबसूरत बच्चा है और परेशान उदास बैठा है, सर पे शफकत का हाथ फेरा, पूछा बच्चा क्या हुआ परेशान क्यों हो। उसने बतला दिया पढ़ाई मिलती है रोटी नहीं मिलती इसलिए परेशान। वो कहने लगा परेशान ना हो भाई, मेरी अम्मा मर गई सी, 40 दिन में रोटी देनी है, 40 दिन खा अगे रब इंतजाम कर देगा। बच्चा खुश हो गया, चलो 40 दिन बहुत होते हैं, 40 दिन खाता हूं फिर अल्लाह किसी और का रगड़ा निकालेंगे, रोटी मेरी चालू रहेगी। उसने रोटी खाई, पढ़ता रहा, खाता रहा, पढ़ता रहा, बिलाखिर 40वां दिन आ गया। 40 दिन तो खूब खाया मौलवी ने, मजे किए, अब 40वें दिन उसे मौत नजर आ रही थी। वो तालिबे इल्म को पता था भी अभी तक कोई खैर की खबर आई नहीं है रोटियों की, अब क्या बनेगा। मस्जिद में आया, सजदे में सर डाला और वहां वो दुआ कर रहा हूं या अल्लाह इसकी अम्मा की रोटियां तो पूरी हो गई, अब किसी और की अम्मा का रगड़ा निकाल। किसी तालिबे इल्म ने सुना भाग के गया, हजरत को बतलाया कि ऐसे ऐसे वो नमाज के सजदे में दुआएं कर रहा है, कुरान का तालिबे इल्म है, कबूल हो जाएगी, किसी की रुड़क जाएगी, मेहरबानी करो शफकत करो। हजरत ने फरमाया ले आओ, उसके आगे हाथ जोड़े कि ऐसी दुआ दोबारा नहीं करनी, आज से तेरी रोटी चालू। भाई तुहानू जिन्ना मिलती होवे एवें करना, तुसी कर भी ना देना। तो हजरत दोस्त मोहम्मद कुरैशी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं मैं उदास मदरसे के बाहर बैठा था कि पढ़ाई मिलती है रोटी नहीं मिलती, मैं कहां जाऊं।
हजरत फरमाते हैं इतनी देर में एक बूढ़ी अम्मा वहां से गुजरी, मेरी नजर पड़ी बोसीदा कपड़े पुराने कपड़े, बुढ़िया है बुजुर्गी का आलम है, करीब आकर कहने लगी किसी नेक खानदान के शरीफ बच्चे लगते हो, क्या बात है उदासी क्यों है परेशान क्यों बैठे हो। फरमाते हैं मैंने अपना किस्सा सुना दिया, दूर से दीन पढ़ने के लिए आया था, पढ़ाई मिलती है रोटी का इंतजाम कोई नहीं, मैं बड़ा परेशान हूँ क्या करूँ, दिली तमन्ना थी इसी इदारे में अच्छे असातिज़ा से दीन का इलम हासिल करके वापिस जाऊंगा, लेकिन जब रोटी ना मिली दीन कैसे पढ़ूंगा। अम्मा की आंखों में आंसू आ गए, फरमाने लगी ओ मेरे बेटे मैं खुद बड़ी गरीब औरत हूँ, किसी के घर में मजदूरी किया करती हूँ, बदले में दो रोटियां सुबह देते हैं दो रोटियां शाम को देते हैं, मेरा गुजारा हो जाया करता है, लेकिन बेटा घबराने की जरूरत कोई नहीं, वापिस जाने की जरूरत कोई नहीं, मैं तेरी बूढ़ी अम्मा तेरे लिए फाके बर्दाश्त करूंगी गुजारा कर लूंगी, मुझे दो रोटियां मिलती हैं एक तुझे दे दूंगी एक खुद खा लूंगी, तू भी गुजारा कर लेना मैं भी गुजारा कर लूंगी, तू दीन पढ़ते रहना मेरे लिए ईमान वाली मौत की दुआएं करते रहना। हजरत फरमाते हैं अम्मा रोजाना वक्त मुकर्रा पर एक रोटी दे जाती, मैं खाता अल्लाह का शुक्र अदा करता, झोली फैलाकर अम्मा के लिए दुआएं किया करता था, उस अम्मा की एक रोटी ने मुझे दीन का आलिम बना दिया, मुझे आलिम बना दिया, मैं पढ़कर वापिस आ गया अपने इलाके में रहा, रब ने मुझे बड़ी इज्जत अदा फरमाई, बिलाखिर मैं हज करने के लिए चला गया, हज करके मदीना मुनव्वरा इमामुल अंबिया के रोजे हाजरी के लिए आ गया, वहां रोजे पर आया दरूद व सलाम के तोहफे पेश करके रियाजुल जन्ना में दीवार के साथ टेक लगाई, मुझे नींद आ गई, मैं सोचा करता था वो बूढ़ी अम्मा जिसकी रोटी की बदौलत रब ने मुझे दीन का आलिम बना दिया, पता नहीं वो बूढ़ी अम्मा किस हाल में होगी, मैं उसके लिए दुआएं किया करता था। फरमाते हैं मुझे ऊंघ आई मुझे ख्वाब आया, वही बूढ़ी अम्मा उस दिन बूढ़ी थी आज जवानी है, उस दिन फटे कपड़े आज बड़े आला कपड़े, मैंने अर्ज कर दिया अम्मा ये हुसन कहां से मिल गया, ये जवानी कहां से मिल गई, ये आला लिबास कहां से मिल गया। अम्मा कहने लगी ओ मेरे बच्चे तेरा भला हो, वो एक रोटी जो तुझे दिया करती थी उस एक रोटी की लाज रखते हुए रब्बे कायनात ने मेरा बेड़ा पार कर दिया, अल्लाह ने उस एक रोटी की बदौलत मुझे जन्नत अता फरमा दी। तो ये कुरान वालों की बड़ी शान है जो इनके लिए दुआ करे, जो इनकी खिदमत करे, जो इनसे मोहब्बत करे, अल्लाह रब्बुल इज्जत उसको भी मालामाल कर दिया करते हैं। और मैं कहा करता हूं कुरान ये तो अल्लाह का एक ऐसा आलीशान इनाम और नेमत हमें मिल गई, कुरान खुद खुशबू, कुरान खुद कस्तूरी, ये जिस जुबान में आ जाए इसको मुअत्तर कर देता है, जिस दिमाग में आ जाए इसको मुअत्तर कर देता है, जिस सीने में आ जाए ये सीना मुअत्तर हो जाता है, जिस घर में मस्जिद में मदरसे में ये पढ़ा जाए, जिस दुकान में पढ़ा जाए, अल्लाह बरकतों से मालामाल और मुअत्तर कर दिया करते हैं। ये नन्हे बच्चे मेरे सामने बैठे हैं, आप लोगों के लिए बच्चे होंगे, मैं तो इनसे बड़ा डरता हूं, मेरा तजर्बा है कि ये तो मुस्तजाबु दावात लोग हैं, कुरान वाले लोगों की नजर में जो भी हो मेरी नजर में और मेरे असलाफ की नजर में ये बहुत बड़े अल्लाह वाले हैं, इनकी दुआएं कबूल होती हैं। और जो उलामा कुर्रा असाज़ा बैठे हैं मेरे जुड़े हुए हाथों की लाज रखते हुए नाराज ना हो तो मैं अगली बात भी अर्ज करूं, हमारा बड़ों का घर के सरबराहों का बड़ों का ये ईमान है कि पता नहीं मौलवियां दी कबूल दुआ होंदी है कि नहीं होंदी, इन्ना दी जरूर होंदी है, ऐसा है कि नहीं आपका यकीन, माशाल्लाह ये समझ रहे हैं मेरी बातों को, कैसे नया मकान बनाओ
इन्हों नू सद्दे हो या इन्हों नू कुरान पढ़न वास्ते मसीतियां आके कहंदे हो कारी अब्दुल्लाई साहब बच्चे भेजो। क्यों भाई बच्चियां ने तुहाडी कोई नुकसान किया है कि क्यों? कहंदे जी आन कुरान पढ़न ताकि साडे घर च बरकत होवे। कदे नहीं तुसी कहा होना है कि कारी अब्दुल्लाई साहब तुसी तशरीफ लियाओ तुसी कुरान पढ़ो, बुलाया कदे? पता चला हमारा भी ईमान है, हमारे दिल दिमाग जहन में ये बात है कि ये कुरान पढ़े तो कबूल है। और उलमा ने लिखा है ऐसे बच्चे जिनका नाक बहरा है, जिनको किसी चीज का शऊर नहीं लेकिन कुरान पढ़ने का शऊर है, तो इनकी दुआएं ज्यादा कबूल होती है। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि मेरे मोहतरम हजरत अकदस कारी अब्दुल हई साहब किसी काम के नहीं। मैं बताना ये चाहता हूं जब इन बच्चों की ये करामत है तो कारी साहब की क्या करामत हो? जब तुलाबा की ये शान है तो उलामा और पढ़ाने वालों की क्या शान हो? कुरान वाले कैसे साहेब करामत होते हैं? मेरा टाइम तो हो गया पूरा, तो अल्लाह करे आपको ना पता हो कि मेरे मुझे कितना टाइम दिया गया था। मुझे इन्होंने कहा था कि 11 बजे तक बयान करना, तो अभी घंटा बाकी है, परेशान नहीं होना, बातें सारी सुना के जाऊंगा। एक कुरान वाले की आपको करामत और कमाल सुना दूं, फिर उसके बाद एक दो फजाइल सुना के बात को खत्म करता हूं। कारी हनीफ मुल्तानी रहमतुल्लाह अलैह को जानते हैं आप लोग? ये और एक और हस्ती हाफिजुल हदीस हजरत मौलाना अब्दुल्ला दरखास्ती रहमतुल्लाह अलैह, दोनों हजरात मेहमान बने मौलाना हकीम साजिद जो भावलपुर के करीब नूरपुर नुरंगा इलाका है वहां उनके। और हकीम साहब अल्लाह उनकी उम्र दराज फरमाए, बड़े शफीक और मेहरबान है मेरे ऊपर। तो ये ऑर्थोपेडिक डॉक्टर थे, वो छोड़कर इधर आए, कुरान पढ़ा, दीन पढ़ा, अल्लाह ने उनसे पहले हालात से भी ज्यादा मालामाल कर दिया। इससे ज्यादा क्या होगा कि जिनके पास कारी हनीफ चल के जाए, शेख दरखास्ती चल के जाए, खानकाही बुजुर्ग चल के जाए, तो क्या कमाल होगा उनमें। बहरहाल उनके पास जब हजरत दरखास्ती और मेरे वालिद गरामी गए तो वो जानते थे कि दोनों हजरात चाय शौक से पीते हैं, तो चाय पेश की और साथ में कोई सोन हलवा वहां का बनता था वो लाके पेश किया। दोनों हजरात ने एक एक लुकमा लिया सोन हलवे का, तो हजरत दरखास्ती ने फरमाया कारी हनीफ तू कहता है कि मैं हुसैन अहमद मदनी का शागिर्द भी हूं मुरीद भी हूं, आज पता चलेगा। अर्ज की हजरत फरमाए, हजरत दरखास्ती फरमाने लगे कारी हनीफ सोन हलवा खाया? हां जी खाया। बतलाओ सोन हलवे में से क्या पैगाम मिल रहा है, क्या बात मिल रही है, कैसा है सोन हलवा? मैं होता तो कहता जी माशाल्लाह बहुत जबरदस्त है, दो डब्बे पार्सल भी मंगवा दो। हजरत दरखास्ती रहमतुल्लाह अलैह फरमाने लगे कारी हनीफ आज तेरा इम्तिहान है, जरा बतला सोन हलवा क्या कह रहा है, सोन हलवे में से क्या पैगाम मिला? फरमाने लगे शेख दरखास्ती इस सोहन हलवे में से मुझे कुरान की खुशबू कुरान की लज्जत आ रही है। आज कोई आदमी अगर यह जुमला बोले कहेगा मौलवी दीवाना हो गया, मौलवी मजनू हो गया, सोन हलवे का कुरान से क्या ताल्लुक, सोन हलवे में कुरान कहां से आ गया? क्योंकि दोनों कुरान वाले थे जिनकी दोनों की जिंदगी कुरान की खिदमत में गुजर रही थी। हजरत दरखास्ती ने जब ये जुमला सुना फौरन हकीम साहब को बुलाया कि जिस आदमी ने ये सोन हलवा बनाया उस आदमी को लाया जाए। लाया गया एक बुजुर्ग बाबा जी सीधे साधे देहाती आदमी है। हजरत दरखास्ती ने फरमाया अल्लाह वाले जरा बतला तो सही अमल क्या किया करता है, नेकी क्या किया करता है, अमल क्या करता है जो तेरे सोन हलवे में इतनी बड़ी लज्जत है? वो बाबा जी कहने लगे अल्लाह वाले मैं क्या कर सकता हूँ, लेकिन मैं कुरान का हाफिज हूँ, जवानी में कुरान पढ़ने का मौका मिल गया, मैंने कुरान हिफ्ज किया हुआ है, लेकिन
लेकिन मैं दीन का इलम ना पढ़ सका। मैंने जो जवानी में कुरान पढ़ा था महफूज किया हुआ है, मैं रोजाना कुरान मजीद की तिलावत किया करता हूँ। फरमाया बतला कितनी तिलावत करता है, किस टाइम में तिलावत करता है। वो कहने लगा मैंने अपने घर में जानवर भैंसे रखी हुई है, सुबह तहज्जुद के वक्त उठ के मैं तहज्जुद में कुरान पढ़ता हूँ, उसके बाद जानवरों को चारा डालता हूँ, कुरान की तिलावत करता हूँ, नमाज पढ़ के दूध निकालता हूँ, कुरान की तिलावत करता हूँ, दूध लेकर अपनी दुकान पे आ जाता हूँ, सोन हलवा बनाता हूँ, कुरान की तिलावत करता हूँ। उधर हाथ से चमचा चलता रहता है, जुबान से अल्लाह का कुरान चलता रहता है। जब शाम होती है उधर सोन हलवा बनकर तैयार हो जाता है, इधर मेरा एक कुरान मजीद का खत्म हो जाया करता है। हजरत दरखास्ती खड़े हो गए, पेशानी पे बोसा देकर सीने से लगा लिया, फरमाया ओ अल्लाह वाले तुझे तेरा कुरान मुबारक हो, अल्लाह तुझे इस्तकामत अता फरमाए। दुआएं देकर बाबा जी को रवाना कर दिया। अब फरमाने लगे ओ कारी हनीफ आज पता चल गया तू वाकई शेख मदनी का शागिर्द भी, शेख मदनी का तू मुरीद भी है। कहां उसने कुरान पढ़ा, कहां सोन हलवा बना, तुझे एक लुकमे में कुरान की खुशबू भी आ गई, कुरान की लज्जत भी आ गई। और लोगो वाकई कुरान वाले लोग ये तो साहेब करामत वली हुआ करते हैं, कुरान वाले इनकी दुआएं कबूल हुआ करती हैं, कुरान वाले ये बड़े अजीम लोग हुआ करते हैं। और लोगो हमेशा इनसे मोहब्बत किया करो, कुरान वालों की खिदमत किया करो, कुरान वालों के लिए दुआएं किया करो, इनकी कामयाबी के लिए दुआएं किया करो, इनकी हिफाजत के लिए दुआएं किया करो। कल कयामत का दिन होगा, यही कुरान वाले जब जन्नत में जा रहे होंगे अल्लाह फरमाएंगे और कुरान वालों ठहर जाओ, अभी तुम्हें जन्नत में जाने की इजाजत कोई नहीं। अल्लाह फरमाए कुरान वाले कहेंगे मौला हम जन्नत में नहीं जा सकते, फरमाया जाओ खुशी से जाओ, आलीशान जन्नत तुम्हारा इंतजार कर रही है। लेकिन वो तुम्हारे माँ बाप जिन्होंने बगैर किसी लालच के तुम्हें कुरान पे लगाया, वो तेरी प्यारी अम्मा जो रोटियां पका पका के खिलाती, मदरसे से आने से पहले रोटी बना के रखती, कपड़े इस्त्री करके धो के संभाल के रखती, क्या उस अम्मा को वो जो मजदूरी पसीना बहा के अब्बा मजदूरी करके लाता कमा के लाता तुझ पे लगाता, क्या अब्बा को सिला ना मिले? मौला क्यों नहीं, उन्हीं को तो मिला मिलना चाहिए, उन्हीं की मोहब्बतों खिदमतों से तो मैं कुरान का हाफिज बना। दस्तारबंदी हो गई है, होनी है, होनी है। मैं तनकीदन नहीं कह रहा, समझाने के लिए। ज्यादा से ज्यादा पगड़ी पहनाएंगे, रुमाल। और मैं एक जगह गया, सोखा कम मेरे हाथ से उन्होंने थब्बा टोपियां का फड़ा दिता, कहते जरा बच्चा आवे उन्होंने पवाई जाओ। एक मिनट च दस्तारबंदी होगी, बच्चे लैन च हो लंघी जान, मैं सिटी जाव दोवे हाथों नाल। तो ज्यादा से ये क्योंकि एक मामूल है, इसलिए ये हौसला अफजाई सर पे कुछ पहना दिया जाता है, ये इज्जत की निशानी है। वरना कुरान वालों की तो वो कीमत है कि सोने का ताज भी पहनाए तो कीमत अदा नहीं हो सकती। अल्लाह रब्बुल इज्जत कयामत वाले दिन फरमाएंगे हाफिज़े कुरान, दुनिया में तेरी दस्तार बंदी हुई थी, तुझे एक रुमाल पहनाया, एक पगड़ी पहनाई, एक टोपी पहनाई, तेरी हौसला अफजाई की थी। आज मैं अल्लाह तेरे अम्मा अब्बा की दस्तार बंदी करूंगा, तेरे अब्बा की भी दस्तार बंदी, तेरी अम्मा की भी दस्तार बंदी। मौला हम लोग पगड़ी रुमाल लाना तो भूल गए, हमें पता नहीं था अम्मा के लिए दुपट्टा लाना था वो भी भूल गए, फिर दस्तार बंदी कैसे होगी? अल्लाह फरमाएंगे कपड़े रहे दुनिया में, दुपट्टे गए दुनिया में, मैं अल्लाह के खजानों से आज दस्तार बंदी होगी। उलमा इकराम ने लिखा, हदीस की किताबों में है, हुजूर ने फरमाया अल्लाह रब्बुल इज्जत सोने हीरे मोतियों के
अम्मा अब्बा को ताज पहना कर उनकी दुपट्टा पोशी, उनकी दस्तार बंदी करेंगे। और अगली बात सुन ले, वो कितना कीमती होगा, कीमत का अंदाजा कोई नहीं। फरमाया सोना होगा, हीरे होंगे, जवाहरात होंगे, रोशनी इतनी होगी कि ये दुनिया वाले सूरज की रोशनी कम पड़ जाएगी। अम्मा अब्बा दस्तार बंदी करा के बाइज्जत जन्नत में। मौला अब मैं जाऊं, मैं कुरान वाला मैं भी जाऊं, अल्लाह फरमाएंगे ठहर जा, 10 लोग ऐसे तेरे घर के, बहन भाई चाचा मामा, कोई ऐसे बंदे जो तेरे जी में आए और वो पड़े हैं जहन्नुम में, जन्नत से नहीं जहन्नुम में पड़े हैं, बस उनकी तरफ उंगली का इशारा करना तेरा काम है। दरियाए रहमत में होता दे के सारे गुनाह माफ करके जन्नत का दाखला देना मैं अल्लाह का। वो 10 भी चले गए, मौला हुन मेरी बारी, मैं भी जावां, अल्लाह फरमाएंगे ठहर जा, जल्दी ना कर। जिस मदरसे में तू पढ़ता था उसमें मस्जिद थी, वहां जो नमाजी आते थे तुम्हें देख के बड़े खुश होते थे, टोपियां वाले माशाल्लाह कुरान पढ़ते हैं, ये एक दिन कारी बनेंगे, मौला इन्हें हाफिज बना दे, ये फलां इलाके के मुसाफिर बच्चे, गरीब घर का बच्चा, माँ बाप ने भेजा है, चाहते मजदूरी पे लगाते, वर्कशॉप में लगाते, 150 कमा के आता। उन्होंने अपने औलाद के बच्चों के चेहरे मोबाइल से मोबाइल जो लगता है काला, उससे काले नहीं किए, बल्कि कुरान की रोशनी से रोशन किए, जो तेरे लिए दुआएं करते थे। अल्लाह फरमाएंगे वो लोग, उनकी दुआएं रद्द जाएंगी, बोला नहीं क्या करेंगे, अल्लाह फरमाएंगे आओ इनके लिए दुआएं करने वाले तुम भी बगैर हिसाब किताब जन्नत में चले जाओ। लंबी तफसील है, इनकी खिदमत करने वाले अल्लाह फरमाएंगे बगैर हिसाब किताब जन्नत, मोहब्बत करने वाले बगैर हिसाब किताब जन्नत में। अल्लाह रब्बुल इज्जत कितने लोगों को एक कुरान वाले की बदौलत जन्नत अता फरमा। तो मेरे मोहतरम दोस्तों, अपने सगे बच्चों को भी कुरान पढ़ा, अपने बच्चों को भी कुरान पे लगा, कम अज कम ज्यादा भी नहीं, खानदान यानी एक बाप की औलाद में से बेटा या कोई एक बेटी कुरान का हाफिज बनाओ, बनाएंगे भी इंशाल्लाह। अगर अल्लाह की कुदरत और मर्जी से किसी का अपनी औलाद नहीं है, बेटा बेटी नहीं है, या अब बड़े हो गए पढ़ने की उम्र में नहीं है, तो किसी के बच्चे की, एक बच्चे की जिम्मेवारी ले लो, कारी साहब से आके पूछो। इन पे ना बिल्कुल थोड़ा खर्च होता है, ज्यादा खर्च नहीं होता, क्यों मदरसे में शाह खर्ची है नहीं चलती, एक टाइम में सब्जी, अगले टाइम दाल, अगले टाइम किसी दिन गोश्त आ गया तो आ गया, फिर दाल, फिर सब्जी भिंडी, फिर दाल, अगले दिन बताऊं फिर दाल, दाल तो खड़ी है ना। अगर मेरा डीएनए टेस्ट कराया जाए ना, ए यहां तक दाल निकलेगी, वो भी चने की। लेकिन याद रखना, चना कोई आम चीज नहीं है, घोड़ा खाता है तो फिर कैसे दौड़ता है। अल्हम्दुलिल्लाह 1.25 घंटा हो गया, मैं भी दौड़ रहा हूं, 3 घंटे और भी दौड़ सकता हूं, इजाजत है? नहीं, इजाजत नहीं देंगे। तो बहरहाल तंग आ जाता है बच्चा, लेकिन फिर भी खा रहे हैं, देखी जाएगी, यहां दाल खाएंगे, जन्नत में जाएंगे तो इंशाल्लाह वहां रसगुल्लों से रोटियां खाएंगे। तो किसी के बच्चे की जिम्मेदारी ले लो कि कारी साहब एक बच्चा महीने में रोटियां कितनी खा जाता है, तो वो बताएगा 5 या 6 हजार की, ज्यादा नहीं होती, वो दे दिया कर, वो बच्चा तेरे खाते में आ गया अल्लाह के हिसाब में, अल्लाह के हिसाब में। मेरे मदरसे का एक बच्चा है, उसकी एक जो है ना साथी, उनका फोन आया कि हिसाब लगा के बताओ। मैंने कहा अंदाजन तकरीबन 6 हजार एक बच्चे पे जो है ना लग जाता है। उन्होंने कहा ये मेरी जिम्मेदारी, काफी अरसे से वो दे रहे हैं, इंशाल्लाह वो बच्चा उनके खाते में है, तो उसको कुरान पढ़ा हम रहे हैं, जरिया वो है अखराजात की मद में, इंशाल्लाह एक दूसरे की वो यूं ही सरपरस्ती करते हुए इकट्ठे जन्नत में दाखिल हो जाए। तो इन बच्चों का जरिया बन जाओ। इसी तरह से कुछ भी ना कर सको, कुछ भी ना कर सको, तो इनसे कम अज कम मोहब्बत जरूर करो। इन्हें पता है या नहीं है कि फलां शख्स मुझसे मोहब्बत रखता है, दीन कुरान की वजह से
आपके दिल में मोहब्बत हो, इज्जत हो। मैंने अहादीस का मुख्तसरन मफहूम, टाइम नहीं था, अर्ज किया कयामत वाले दिन बकायदा ऐलान होगा कि कुरान वालों से मोहब्बत करने वाले आ जाओ, कुरान वालों के लिए दुआएं करने वाले आ जाओ, कुरान वालों की खिदमत करने वाले आ जाओ। अल्लाह हिसाब नहीं लेंगे, बगैर हिसाब किताब के जन्नत अता फरमाएगा। कौन कौन जन्नत जाना चाहता है बगैर हिसाब के? सारे सारे जाना चाहते हैं, तो इस मदरसे की खिदमत किया करेंगे, मोहब्बत किया करेंगे तलबा से। देखें जज़ाकुमुल्लाह, कमी कोताहियां होती हैं, इंसान है, तलबा में, असाज़ा में, मौलवी में, इमाम साहब में, खतीब में, मुअज़्ज़िन में, ये जो मस्जिद मदरसे के लोग हैं ये भी इंसान है। अल्लाह ने ना कोई फरिश्ता नबी भेजा, ना ही कोई तालिबे इल्म फरिश्ता भेजा, तो ये इंसान है। कोई कमी कोताही हो जाए ना, आपको जन्नत में जाने का बड़ा आसान रास्ता आखिरी बताने लगा हूं, किसी दीन वाले की कमी कोताही को ऐसे छुपा दे जैसे तूने देखी कोई नहीं। कल कयामत वाले दिन फरिश्ते कहेंगे ला अपने मेजान में नामे आमाल डाल तोल, अल्लाह एकदम यूं करके फरमाएंगे जाओ बगैर हिसाब किताब जन्नत। जो कुछ कहा सुना, अल्लाह अमल करने की तौफीक अता फरमाए। वाखिर।